So this is your poem. It is very interesting poem written by Ken Nesbitt. Dear Summer, you are always my favorite. I really do like you a lot. You come every year and I am glad when you are here. I don't even mind that you are hot. Okay? Dear Summer, तुम मुझे बहुत पसंद हो. तुम मेरे पसंद जितने भी मौसम होते हैं उसमें से सबसे प्रिय मुझे तुम हो. सबसे अच्छा मौसम मुझे गर्मी का लगता है. क्यों? आई रियली डू लाइक यू अलॉट. मुझे बहुत पसंद है. यू कम एवरी ईयर. तुम हर साल आते हो और मैं तुमसे उम्मीद करता हूँ कि तुम हमेशा आना. एंड आई एम ग्लैड वैन यू आर हियर. जब तुम मेरे पास आते हो मुझे बहुत खुशी होती है. आई डोंट इवन माइंड डैट यू आर हॉट. मुझे बिल्कुल भी बुरा नहीं लगता. मैं बिल्कुल ये बात नहीं सोचता कि तुम गर्म हो. तुम्हारा असर गर्म होता है. बट आई एम इन्जॉइंग. मैं इसमें भी इन्जॉय करता हूँ. वाई? डियर समर, वेन एवर यू विजिट आई लव टू गो आउटसाइड टू प्ले. डियर समर, जब भी तुम आते हो. वेन एवर यू कम, जब भी तुम आते हो. आई लव टू गो आउटसाइड टू प्ले. मुझे बाहर जाके खेलना बहुत पसंद है. आई गेट टू वियर शॉर्ट्स एंड प्ले समर टाइम स्पोर्ट्स आर समटाइम डू नथिंग ऑल डे. डियर समर, मुझे बहुत अच्छा लगता है जब जब तुम आते हो क्योंकि मुझे बाहर जाने का मौका मिलता है. मैं बाहर आ जाके अपने दोस्तों के साथ खेलता हूँ. आई टोटली एक्सपेंड माई टाइम विद माई फ्रेंड्स टू प्लेइंग प्ले डिफरेंट टाइप ऑफ प्लेज लाइक स्पोर्ट्स एंड मेनी टाइप्स ऑफ गेम्स. एंड इन दीज एक्टिविटीज आई हैव एक्सपेंड माई ऑल डे. और इन सारी हर एक्टिविटीज़ में मैं अपने पूरे दिन को समाप्त करता हूँ. क्यों? क्योंकि जब जब तुम आते हो मुझे बहुत पसंद है. डियर समर, आई लाइक यू वेरी मच. आई पुट ऑन माई गॉगल्स एंड स्विम आउट सॉरी आई पुट ऑन माई गॉगल्स एंड स्विम सूट एंड हेड फॉर द बीच और द पार्क. आई गो फॉर अ हाइक और आई राइड ऑन माई बाइक एंड स्टे अवेक लॉन्ग आफ्टर डार्क. और मैं क्या करता हूँ जब तुम आते हो. मुझे तुम बहुत पसंद हो. आई पुट ऑन माई गॉगल्स एंड स्विम सूट. मैं अपनी आँखों पे चश्मा लगाता हूँ क्योंकि तुम्हारा असर बहुत गर्म होता है. मैं उसमें भी इंजॉय करता हूँ और गॉगल्स लगा लेता हूँ ताकि मुझे उस पर बैड इफेक्ट ना पड़े. सो मैं अपनी आंखों में गॉगल्स लगा लेता हूँ जिससे मुझे प्रोटेक्शन मिलती है तुम्हारी रेस से. और मैं स्विमिंग सूट पहनता हूँ. मैं स्विमिंग करता हूँ अपने फ्रेंड्स के साथ इंजॉय करता हूँ. और कभी कभी मैं या तो पार्क चला जाता हूँ या फिर बीच के साइड चला जाता हूँ. आई गो फॉर अ हाइक. मैं हाइक पे जाता हूँ. हाइक मीन्स क्लाइंबिंग ऑन द हिल्स. मैं पहाड़ों पर चढ़ता हूँ, पर्वतों पर चढ़ता हूँ. मुझे बहुत पसंद है इस मौसम में ऐसी वैसी जगह जाना. और आई राइड ऑन माई बाइक. मुझे बाइक पे घूमना बहुत पसंद है. तुम्हारे जब जब तुम आते हो इस सीजन में मुझे आई लाइक टू वेरी मच बाई राइडिंग बाई बाइक एंड स्टे अवेक लॉन्ग आफ्टर डार्क एंड टिल देन आई स्टे आउटसाइड वेन एवर डार्कनेस इज नॉट कम. तब तक मैं बाहर रहता हूँ जब तक कि अंधेरा ना हो जाए. डियर समर, आई एम ग्लैड यू कुड ज्वाइन अस. मुझे बहुत खुशी होगी कि अगर आप भी मुझे ज्वाइन करोगे. विदाउट यू इट वॉन्ट बी द सेम. तुम्हारे बिना ये अच्छा नहीं होगा. अच्छा नहीं लगेगा मुझे अगर आप मुझे ज्वाइन नहीं करोगे. आई प्रोमिस आई नो दैट यू डू हैव टू गो बट स्टिल इट सीम्स शॉर्ट ऑफ अ सेम. मुझे पता है. आई प्रोमिस मैंने वादा किया है. आई नो दैट यू हैव टू गो. मुझे पता है कि तुम्हें जाना भी है. बट स्टिल तब तक इट सीम शॉर्ट ऑफ अ सम. कुछ समय के लिए हम लोग इन्जॉय कर सकते हैं एक साथ. आई एम श्योर दैट आई एम गोइंग टू मिस यू. मुझे पता है कि मैं तुमको याद करूँगा जब तुम यहाँ से चले जाओगे. द स्कूल ईयर्स इज फाइनली हियर. अब तो स्कूल भी खुलने वाले हैं. नाउ आवर स्कूल इज गेटिंग अबाउट टू ओपन. आई हैड सो मच फन. मैंने बहुत इन्जॉय किया. एंड प्लेइंग आउट इन द सन. मैंने सनशाइन के नीचे खेला. मैं बहुत इन्जॉय किया डिफरेंट टाइप्स ऑफ एक्टिविटीज लाइक हाइकिंग बाइकिंग स्विमिंग प्लेइंग फुटबॉल डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्पोर्ट्स एडवेंचरस विद माई फ्रेंड्स एंड टिल देन वेन एवर डार्कनेस इज नॉट कम. बट आई गेस दैट आई विल सी यू नेक्स्ट ईयर. और मैं आप तुमसे उम्मीद करता हूँ. आई होप दैट यू विल कम इन नेक्स्ट ईयर. तुम अगले साल फिर आओगे. सो
this is a very interesting poem, students, and I also hope that you are enjoying in this poem and you image. मुझे भी ऐसी उम्मीद है कि ड्यूरिंग दिस एक्सप्लेनेशन ऑफ पोयम आप भी उसे इंजॉय किए हो और अपने समर टाइम को फील कर रहे हो. ओके, थैंक यू फॉर दिस.